दोस्तों वीडियो की थंबनेल देख के आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि आज की टॉपिक किसके बारे में होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्य, आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को जरूर दबा देना। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप रेडमी फ़ोन यूज़ कर रहे हैं एंड आपकी फ़ोन की जो साउंड्स होती है, साउंड थोड़ा लो हो गई है, उस साउंड को आप कैसे इंक्रीज करनी है और कैसे उस प्रॉब्लम को फिक्स करनी है, इसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को बिना स्किप करें एंड तक जरूर देखना, ताकि आपको डिटेल्स में पता चले कि आप आपकी फ़ोन की जो साउंड होती है उसको कैसे इंक्रीज करेंगे। एंड में वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड कुछ वैल्यूबल कमेंट्स ड्रॉप कर देना। देरी ना करते हैं, चलो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप MI का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, रेडमी का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं एंड आपकी मोबाइल में जो वॉल्यूम है वॉल्यूम फुल है लेकिन साउंड नहीं हो रहा है, स्पीकर में जाम हो गई, कुछ डस्ट जाम हो गए, उसको क्लीन करने के लिए आपके फ़ोन में एक ऑप्शन होता है। तो उसके लिए आपको आपके फ़ोन में जो सेटिंग का ऑप्शन होता है, आपको सेटिंग के अंदर जानी है। ठीक है, सेटिंग के अंदर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं एक एडिशनल ऑप्शन आ जाएगा, एडिशनल सेटिंग ऑप्शन आ जाएगा। एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन आने के बाद आपको यहाँ पर देखना है क्लियर स्पीकर का एक ऑप्शन होता है। देन क्लियर स्पीकर का ऑप्शन के आने के बाद इसको ऑन कर देनी है। ठीक है, जब इसको ऑन कर देंगे एक इंटरनल नॉइज 30 सेकंड के लिए ये कंटिन्यूसली प्ले होगा, जिसके दौरान आपके जो स्पीकर के ऊपर जितने भी डस्ट होते हैं वो डस्ट ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगी। बिकॉज ये जो नॉइज़ है बहुत हार्ड है, इसके कारण आपकी जो स्पीकर का अपर सेक्शन लेयर होता है वो वाइब्रेट होकर डस्ट को निकाल देती है। आप चाहे तो इस तरीके से आपकी जो स्पीकर को क्लीन कर सकते हैं। आप इस ऑप्शन को आने के लिए आपको सिंपली सी इस स्टेप को फॉलो करनी है। ठीक है, आई होप ये मेरा इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड शेयर कर देना एंड कुछ वैल्यूबल कमेंट्स ड्रॉप कर देना। आज के लिए थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।